बहुत समय पहले की बात है। घने जंगल में चुटकी चिड़िया और मिट्टू चिड्डा दोनों रहते थे। दोनों को आम बहुत ही पसंद थे। जब उन्होंने अपना छोटा सा घर बनाया तो उन्होंने सपना देखा कि वो आम की एक बगिया लगाएंगे अपने बच्चों के लिए, आने वाले कल के लिए। जंगल की सुबह पक्षियों की चुहचुहाहट, धूप की किरणें पत्ते पर नाच रहे थे। चुटकी और मिट्टू अपने छोटे से घोंसले के बाहर बैठे हुए थे, बीजों को देख रहे थे। मिट्टू, सोचो जरा, जब ये बीज पेड़ बन जाएंगे तो कितने मीठे मीठे आम होंगे हमारे बच्चों के लिए और हमारे सपनों के लिए भी। हाँ चुटकी, ये पेड़ सिर्फ पेड़ नहीं होंगे, हमारे सपने और हमारे मेहनत होंगी। वर्षा ऋतु आ गया। बगिया में छोटे छोटे पौधे उग गए। चुटकी और मिट्टू दिन रात मेहनत करते थे, कीड़े हटाना, पानी लगाना, पेड़ों से बातें करना। लेकिन एक रात भारी तूफान आया। हवा में पेड़ झुक गए, बिजली गिर गई और बारिश ने इतनी तेज बारिश हो गई कि आम की बगिया पूरी की पूरी बर्बाद हो गई। मिट्टू, हमारे पौधे सब टूट गए, कुछ भी नहीं बचा, हमारा सपना भी नहीं। हम फिर से शुरू करेंगे चुटकी, ये बगिया हमारे दिल की धड़कन है। जब तक हमारा दिल धड़कता है तब तक हमारे सपने भी जिंदा होंगे। कुछ महीने बाद जब पेड़ फिर से उगने लगे, मिट्टू एक दिन पेड़ों के पास से लौटकर बहुत ही थका हुआ आया था। तभी चुटकी उससे पूछती है कि अरे मिट्टू, तुम्हारा चेहरा पीला क्यों पड़ गया है? तुम ठीक तो हो ना? बस थोड़ी थकान है, पर देखो आमों में कलियां आने लगी है। कुछ हफ्तों में मिट्टू बहुत ही बीमार पड़ गया। एक रात, चुटकी, अगर मैं ना रहूं तो ये बगिया छोड़ना मत, बच्चों के लिए इसे संभाल के रखना, हमारे सपने को जिंदा रखना। चुटकी की आंखों में तो आंसू आने लगे और वो अपने पति से कहती है कि मिट्टू, तुम मुझे अकेला मत छोड़ो। मैं कैसे? तुम कर लोगी चुटकी, तुम बहुत ही हिम्मत वाली हो। मिट्टू की आंखें तो धीरे धीरे बंद हो जाती है। कुछ दिन बाद, मिट्टू के जाने के बाद चुटकी टूटी नहीं, उसने बगिया को और ज्यादा प्यार से संभाला। हर आम में उसे मिट्टू की मुस्कुराहट दिखती थी। बरसों बीत गए और आमों के पेड़ भी हिलने जुलने लगे और एक दिन चुटकी के बच्चे भी बड़े हो गए थे। माँ, ये बगिया तो बहुत ही सुंदर है, कितने मीठे आम हैं, सब कैसे संभव हुआ? चुटकी तो मुस्कुराकर आसमान की ओर देखती है और अपने बेटे को बोलती है कि ये तो तुम्हारे पापा का सपना था, उन्होंने तो बीज बोए थे, मैंने तो सिर्फ उन्हें जिंदा रखा। चुटकी अपने घोंसले की डाली पर बैठी हुई थी। आसमान सुनहरा हो गया था, आमों की खुशबू हवा में तैर रही थी। चुटकी की आंखें तो धीरे धीरे बंद ही होने वाली थी। मिट्टू, देखो तुम्हारा सपना साकार हो गया, अब मैं आ रही हूँ तुम्हारे पास।